Hello, Ridhima. I welcome you to this program, Success Speaks, with a lot of congratulations to you and your family for securing All India 74 rank in Civil Service Exemption 2019. How are you feeling, Ridhima, finally to get selected? Sir, I'm feeling very excited and there's a sense of relief ki abhi jo preparation dobara shuru ho gayi thi wo utna nahi karna padega abhi. आपके सेंस में अचानक होता है, अच्छा चलो अब तो आराम मिला, अब रिलीफ हो गया, ठीक है. तो नेचुरली वो क्या स्ट्रेस होता है या प्रेशर होता है जिससे अचानक लगता है कि बहुत अच्छा लगने लगा, अब रिलीव हो गया, तो क्या जरा एक्सप्लेन करना. सर, मुझे लगता है सब एस्पिरेंट्स का जो प्रेशर होता है वो अलग होता है, किसी का फाइनेंशियल तो किसी का कुछ और. सो मेरे लिए, क्योंकि मैं कैंपस प्लेसमेंट सब कुछ छोड़ के घर पे बैठ के प्रिपेयर कर रही थी, एवरी ईयर दैट आई वाज टेकिंग, एवरी अटेम्प्ट दैट आई वाज टेकिंग, उससे मेरा करियर एसेंशियली होल्ड पे था. राइट राइट. एंड इट वुड मेक मी मोर एंड मोर अनएम्प्लॉयबल अगर गैप ईयर्स बढ़ते जाते. सो तो इसके लिए आपसे जानना जरूरी है कि आपका एक तो फैमिली बैकग्राउंड क्या है और फिर आपके एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है, थोड़ा वो बताइए. राइट. सर, आई कम फ्रॉम अ फैमिली ऑफ सिविल सर्वेंट्स एंड माय यू सिविल पेरेंट्स व्हाट व्हाट योर डैड डज एंड व्हाट योर मॉम, दोनों क्या करते हैं. जी, सो माय फादर इज रिटायर्ड फ्रॉम द रेवेन्यू सर्विस एंड माय मदर इज स्टिल इन द आईएएस. इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग फ्रॉम पेक इन चंडीगढ़. राइट राइट. एंड सो दैट इज द ओनली अंडरग्रेजुएट डिग्री आई होल्ड. ओके. And after engineering, you say that you were at some placement and some interviews. Did you face for that also? Or you just dropped the idea and thought of going in civil services only? Sir, I decided on this after I graduated. So I was participating in the placement drives and all that. Mm-hmm. So in 2017, I graduated and then I chose to start preparation full time. And okay. 2018 was my first attempt, which I didn't make. Okay, what happened in 2018? You could not qualify pre. Yes, sir, I couldn't clear prelims. What could be the reason? What do you think that in the first attempt you could not qualify pre? Sir, ab jab main peeche dekhti hu, in my own self-assessment, I feel that I was better prepared in my first attempt. Okay. Mujhe lagta hai that I was काफी मेहनत की थी, लेकिन stress बहुत हो गया था. So I made quite a few silly mistakes in the prelims paper and I missed it by a very narrow margin also. Iska matlab aap ye kehna chahte hain ki taiyari to aapki pehli baar hi ho gayi thi lekin jo stress aapko develop ho gaya, right? Uske karan se aapki performance kharab ho gayi pre mein and that you lost the pre. So this is very interesting for the audience to know ki despite you had a wonderful preparation lekin jo examination mein kehte hain final show jis din ka tha, that day ultimately you lost your balance because of stress there. To us experience se aap aane wale future experience ke liye kya kehna chahenge ki how to manage stress, kaise stress free rehna chahiye aur is exam list mein iska kya importance hai. Sir, in my first attempt I had cut down on a lot of activities that made me happy so that I could devote more time to study. Right. To isliye जो इवनिंग वॉक्स, आई वुड गो रनिंग, आई वुड गो टू द जिम, वो सब बंद हो गया था. एंड स्लोली द स्ट्रेस स्टार्टेड पाइलिंग ऑन एंड आई मेड ऑलमोस्ट 10-15 सिली मिस्टेक्स इन द पेपर. एंड इन माय सेकंड अटेम्प्ट आई डिडंट चेंज एनीथिंग दैट मच इन माय स्टडीइंग स्ट्रेटजी. माय सोर्सेज वर द सेम, माय रिविजन स्ट्रेटजी वॉज द सेम, मैंने सेम मॉक्स किए, पर आई मेड टाइम फॉर माय इवनिंग वॉक्स, आई मेड टाइम फॉर माय फैमिली, शेड्यूल टाइम, ताकि वो आपको डिस्ट्रेस भी ना करे और ज्यादा टाइम ना वेस्ट हो. एंड देन आई थिंक अराउंड 10 डेज बिफोर द एग्जाम आई डिड सम, एक फाइनल रिवीजन किया, पर मैंने अपने नंबर ऑफ आवर्स ऑफ स्टडीइंग लिमिट कर दिए थे टू 7-8 आवर्स एंड आई वाज कैचिंग प्रॉपर स्लीप. और पहले साल में कितने आवर्स थे स्टडी आपके?
सर मैं गिनती नहीं थी क्योंकि मैं यूजुअली टॉपिक वाइज अपना बनाती थी. मतलब ये आपने एक्चुअली अपनी रूटीन नॉर्मल छोड़ करके 100% आप एक तरह से पढ़ाई और पढ़ाई करते जा रही थी. जी सर. एंड दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग फॉर द फ्यूचर एस्पायरेंट्स टू नो कि आप अपनी पढ़ाई में जब आप बहुत ज्यादा अच्छे तैयारी कर भी लिए पढ़ लिए लेकिन आपकी यदि नॉर्मल लाइफ नहीं रही तो आप अपनी एनर्जी अपनी मेंटल अलर्टनेस या कह लीजिए कि जो परफॉर्मेंस है इन सबको ठीक से मेंटेन नहीं कर पाएंगे. दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. आफ्टर ऑल सर्विस का नेचर ऐसा है कि जब भी आप सर्विस में भी जाएंगे तो पूरी दुनिया को तो आप छोड़ेंगे नहीं, सब कुछ बैलेंस करेंगे, लेकिन उसमें है कि आपका टाइम मैनेजमेंट इमोशनल मैनेजमेंट स्ट्रेस मैनेजमेंट ये बड़ा क्रूशियल रोल प्ले करेगा. तो मैं इसमें थोड़ी सी बात आपसे और करना चाहता हूँ कि जैसे तैयारी का आपने सारी कर लिया आपने और सेकेंड टाइम में आपने उसको बैलेंस किया तो जिसको कहते हैं टाइम मैनेजमेंट ये बड़ा ही इम्पॉर्टेंट जो कॉन्सेप्ट आपसे निकल कर आ रहा है विच इज वेरी क्रूशियल इन दिस एग्जामिनेशन एंड ऑल्सो लेटर ऑन द जॉब जब आप सर्विस में होंगी. तो जो टाइम मैनेजमेंट आपने पहली बार की और सेकेंड टाइम की पढ़ाई में कहा कि आपने कोई बहुत स्पेशल नहीं किया बल्कि आपने आवर्स भी कम कर दिए सेकेंड टाइम में राइट. तो ये टाइम मैनेजमेंट के बारे में थोड़ा रिदिम आप समझाइए कि कैसे किया आपने और फ्यूचर के लिए लोगों को क्या गाइड करना चाहेंगे. सर टाइम मैनेजमेंट बहुत जरूरी है क्योंकि इन अ वे इट सेट्स यू फ्री. अगर आप अपना लेजर टाइम प्रॉपरली आप अपने शेड्यूल में लिख दें कि 5 to 6 आई एम गोइंग आउट फॉर अ वॉक और आई एम मीटिंग माय फ्रेंड्स और टॉकिंग टू माय फैमिली तो इट डजंट स्ट्रेस यू आउट. सो आई मेड टाइम फॉर दोज थिंग्स इन माय शेड्यूल. इवन इन माय फर्स्ट अटेम्प्ट मैं बहुत रेजिमेंटेड तरीके से पढ़ती थी. आई हैड शेड्यूल की सुबह उठती थी 4 बजे तो 4 to 6 ये करना है फिर न्यूज़पेपर पढ़ना है. सो दैट इज वेरी रेजिमेंटेड. लेकिन उस समय सिर्फ स्टडीइंग था मेरे शेड्यूल में. राइट राइट. बट इन माय सेकंड अटेम्प्ट आई टुक आउट टाइम फॉर माय फैमिली. आई टुक आउट टाइम टू डू द थिंग्स दैट आई लाइक. तो वो चीज भी इम्पोर्टेंट है कि शेड्यूल बैलेंस किया जाए और एक टाइम कंस्ट्रेंट रहे हर चीज पे. बेसिकली आइसोलेशन में रह करके अपने आप को बैलेंस रखना स्ट्रेस फ्री रखना मुश्किल हो जाता है इंसान को. दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट देयर. सेकेंडली जब आप बिल्कुल पढ़ाई के अलावा ये कह लीजिए कि आपने सिर्फ और कुछ किया ही नहीं तो बेसिकली आपने आपको रिफ्रेश नहीं किया रिक्रिएट नहीं किया रीएनर्जाइज नहीं किया और ह्यूमन टच जो लाइफ में एक होनी चाहिए वो चीज मिस कर रहा है क्योंकि ना तो अपने फैमिली मेंबर से बात कर पा रहे हो ना अपने एंटरटेनमेंट में कर रहे हो ना एक्सरसाइज का टाइम दे रहे. तो टू बिकम ए लीडर to become an administrator that is also requirement later on in your life and examination is cheez ko sikhata hai. to aapke jo matter se aapki jo practice se aur aapki baaton se jo nikal ke aa raha hai jo main audience ko batana chahunga ki is one of the very important component of civil services preparation is your time management skill. aur jab aap time management karte hain to us time management mein sone ka time uthne ka time padhne ke time socialization ka time इन चीजों पे केयर करते हुए ध्यान से देखना है टाइम वेस्टिंग ना हो लेकिन आपको एक डायनेमिज्म चाहिए लाइफ में. एंड इफ यू आपके हिसाब से 7-8 घंटे के रूटीन कंसिस्टेंट स्टडी हो तो सिलेबस कंप्लीट हो सकता है तैयारी अच्छी हो सकती है. इज इट करेक्ट सर? 7-8 घंटे का प्रोडक्टिव टाइम. लेकिन व्हेन आई वाज स्टडीइंग आई फाउंड दैट कंप्लीट प्रोडक्टिविटी तो आती नहीं है. सो आई वुड बी ऑन माय टेबल फॉर मैं 7-8 घंटे का टाइम टेबल बनाती थी लेकिन मैं टेबल पे बैठी रहती थी 10 घंटे टू कंप्लीट दैट. सो आई फाउंड दैट प्रोडक्टिविटी इज ऑलवेज इज एन इशू फॉर ऑल ऑफ अस. इट्स नॉट लाइक एनी ऑफ अस आर बॉर्न प्रोडक्टिव और सब कुछ ठीक से होता जाता है शेड्यूल के मुताबिक. दिस इज अगेन वेरी इंटरेस्टिंग थिंग कि आप 10 आवर्स के आसपास का तो टेबल के अराउंड और पढ़ाई के अराउंड होंगे बट 7-8 आवर्स भी प्रोडक्टिव टाइम करीब आप उसमें निकाल सकते हैं. बाकी टाइम थोड़ा प्लानिंग चीजें प्रेशर में निकल सकता है. दैट इज वेरी वेरी गुड. ये टाइम मैनेजमेंट रिदिमा एग्जामिनेशन हॉल तक बड़ा मैटर करता है तैयारी से लेकर एग्जामिनेशन हॉल तक. तो इसके बारे में आपने क्या महसूस किया एग्जामिनेशन के चरण के दौरान में और कैसे वहाँ भी मैनेज करना चाहिए टाइम को प्री मेंस सब जगह जो है. सर इन टर्म्स ऑफ राइटिंग द पेपर प्री में भी आपके लिमिटेड टाइम है क्वेश्चन ज्यादा है लंबे लंबे क्वेश्चन होते हैं मेन्स में इंटरव्यू में टू कंक्लूड दिस थिंग एंड इंटरव्यू के समय तक एक एक शब्द की आपकी मीनिंग कहाँ इम्पोर्टेंट है तो कैसे आपने इस बात को मैनेज किया? सर प्रेपरेशन का तो आई हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड हाउ टाइम वाज मैनेज्ड. मैंने अपना सिलेबस प्रॉपरली उसको छोटे छोटे पोर्शंस में डिवाइड किया.
आई वुड हैव मंथली रिविजन्स. तो मैं एक मंथ का साइकिल बना देती थी कि 10 डेज फॉर हिस्ट्री, 5-6 डेज फॉर पॉलिटी एंड सो ऑन. एंड आई वुड मेक अ शेड्यूल अराउंड दैट. सो दैट वॉज ऑल फॉर द प्रिपरेशन. इन टर्म्स ऑफ द एक्चुअल पेपर, प्रिलिम्स का पेपर 2 घंटे का था. तो जो मेरा फर्स्ट प्रिलिम्स था, आई फाउंड दैट आई वॉज रनिंग आउट ऑफ टाइम. सो दैट ऑल्सो क्रिएटेड स्ट्रेस इन द पेपर. एंड दैट नेवर यूज टू हैपन इन द मॉक्स. So in my second attempt, I made sure that I was very careful of the time in the paper while writing the mocks and the final paper. Very right. So मैंने ये किया था कि मेरा first iteration जो होगा paper का वो कुछ 50 minutes में हो जाना चाहिए, and then I would start bubbling my answer sheet and revising and doing the eliminations that I wanted. So almost 1 hour into the paper, I would start filling in the bubbles. तो उससे stress काफी कम हो गया था. Right. Otherwise in my first attempt, मैं एंड में सब कुछ बबल करती थी, तो एंड में गलतियां होने के चांसेस काफी ज्यादा है. सो प्री और मेंस के बीच में भी एक प्रिपरेशन फेज था, तो माय टाइम मैनेजमेंट वाज वेरी सिमिलर. मंथली रिविजन्स एंड जो भी टाइम टेबल एक आपको सूट करता है, वेकिंग अप का टाइम के हिसाब से आप चला लीजिए. मेंस के पेपर का जो मैनेजमेंट है, दैट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट. Because more than GS, I think optional papers काफी lengthy हो जाते हैं, especially humanities optionals. So I used to sit with a stopwatch when I would practice my mocks, and I would allocate 7-8 minutes to every question. And I would mostly fail in completing the paper on time, but I was able to finish most of my papers on time. I think barring GS3 and some portions of sociology, I was able to finish most on time. Between mains and interview, it was a more relaxed preparation phase because I was reading books and I had more leisure time. And I think that is very important. Leisurely reading is very important between interview. And interview ke din to time management, to panelists decide your schedule. So that's not for the candidate to do. But still, when you talk, how much to talk, where to stop, ये सारी चीजें में matter करती हैं कि अपने answer को यदि आप unwanted तक बोलते जाते हैं, राफी का समय जाता है, क्योंकि उसमें भी एक बहुत कोई unlimited time तो है नहीं interview में. जी sir. तो ये naturally आपके स्वभाव में आ गया, pre and mains interview की बीच में जो किया. तो ये future aspirants के लिए जानना बहुत जरूरी है कि आपको जो time management है, ये भी एक आपके nature का part बन जाता है. And it needs a practice. Time management is basically a practice. क्योंकि यदि आप मान लीजिए 100 मीटर रेस में जाते हैं, उसमें शुरू में ज्यादा टाइम लगता है, फिर कम टाइम लगता है, फिर आप डॉट टाइम होने लगते हैं. उसी तरह से जहां आपको इतने सारे क्वेश्चन मेंस में लिखने और प्री में अटेम्प्ट करने, तो करते करते आपके दिमाग में वो एक बायोलॉजिकल क्लॉक जो है आपका सेट हो जाता है कि मुझे ऐसे करना है. ओवरऑल इस एग्जामिनेशन में स्ट्रेस की बात भी आपने कही थी कि स्ट्रेस फ्री रह के देना और पढ़ाई करना, वो बहुत ही मायने. बट अब हम आपसे जानना चाहते हैं कि कहते हैं ना कि वेल बिगन इज हाफ डन. कि स्टार्ट करो तो सब पहले हो जाए. वैसे तैयारी तो आपने पहले राउंड में कर दी और आपने इन सेकंड राउंड में एक तरह से उसको जो बाकी फैक्टर्स डिस्टर्ब कर रहे थे उसको आपने ठीक किया. लेकिन फ्यूचर एस्पायरेंट्स के लिए आप क्या कहना चाहेंगे कि कैसे उसको स्टार्ट करना चाहिए, कहाँ से करना चाहिए? इतना सारा इन्फॉर्मेशन ओवरलोड है, स्टूडेंट को ये टेंशन होता है क्या पढ़ें, क्या छोड़ें, कितना पढ़ना पड़ेगा, आईएएस एग्जामिनेशन में क्या कई घंटे पढ़ने पड़ेंगे, सब कुछ छोड़ना होगा, और क्या कितने रिसोर्सेस जो हमें देखनी होंगी, तो इसके बारे में आप थोड़ा बताइए. सर, आई कैन गो बैक टू माय टू द बिगिनिंग ऑफ माय प्रिपरेशन. तो मेरे हिसाब से कि ये जो इन्फॉर्मेशन ओवरलोड हमें इंटरनेट देता है, दैट कैन बी यूज टू आवर एडवांटेज. राइट. सो इफ आई वाज स्टार्टिंग आउट नाउ, तो मैं 3-4 दिन अपने आप को देती इन्फॉर्मेशन ओवरलोड के लिए, और प्रॉपरली नोट डाउन कीजिए कि कौन से सोर्सेज लोग रेकमेंड कर रहे हैं. टू वॉच अ लॉट ऑफ टॉपर्स इंटरव्यूज एंड रीड अ लॉट ऑफ ब्लॉग्स कि क्या ये लोग का स्ट्रैटेजी क्या रहता है और इन लोगों ने कौन से सोर्सेज फॉलो किया. आई मेड अ लिस्ट ऑफ सोर्सेज एंड उसके बाद जब वो 3-4 दिन का आपने रिसर्च कर लिया है, उसके बाद दैट स्ट्रैटेजी जो आप बनाते हैं, दैट यू शुड स्टिक टू इट. आई फाइंड दैट कैंडिडेट्स हु आर कॉन्स्टेंटली स्विचिंग स्ट्रैटेजीज माइट बी एट अ डिसएडवांटेज कि आप एक भी चीज प्रॉपरली शुरू से लेके एंड तक फॉलो नहीं कर रहे हैं.
तो ये चीज जरूरी हो जाती है. सो आई मेड अ बुक लिस्ट, अ वेरी लिमिटेड बुक लिस्ट. आई फॉलोड मे बी वन मैक्सिमम टू बुक्स फॉर एवरी टॉपिक. राइट. एंड आफ्टर दैट आई ट्राई टू गेट इनटू अ शेड्यूल फॉर स्टडी. अब वो चीज बहुत डिफिकल्ट हो जाती है टू मेक अ हैबिट आउट ऑफ इट. सो आई थिंक आई गेव माई सेल्फ वन और टू वीक्स कि बस टेबल पे बैठने की आदत हो जाए, सुबह उठने की और टेबल पे बैठने की आदत हो जाए फॉर वन और टू वीक्स, उसके बाद दिक्कत नहीं आती है. सो आई थिंक कि सुबह उठने का टाइम अगर आप एक फिक्स टाइम रखें और फिर एक शेड्यूल आप प्लान करें और उसके हिसाब से एटलीस्ट आप टेबल पे बैठने की प्रैक्टिस करें, विद इन वन और टू वीक्स यू विल फाइंड दैट यू आर वेरी प्रोडक्टिव. सो बेसिकली इट इज अ क्वेश्चन ऑफ डेवलपिंग अ डिसिप्लिन एंड देन आइडेंटिफाइंग योर रिसोर्सेज वेल इन एडवांस कि मुझे अपने आप को इन्हीं सोर्सेज पे रिस्ट्रिक्ट करना है. अदरवाइज आप ओपन रखेंगे तो आज कोई नया मटेरियल आ गया, कुछ फिर नई चीज को रिकमेंड कर दिया, इस प्रकार से आप हमेशा उसमें उलझे रह सकते हैं. सो वन थिंग आई वुड लाइक टू ऐड इज कि अगर आप जैसे जिनके पास एक पूरा साल होता है टू प्रिपेयर बिफोर द प्रीलिम्स, यू कैन टेक दोस 3-4 मंथ्स टू एक्सप्लोर योर सोर्सेज, रीड डिफरेंट बुक्स एंड सी व्हाट यू लाइक. राइट राइट. सो फॉर मी, मैंने हिस्ट्री में, मॉडर्न हिस्ट्री के लिए आई हैव रेड 3-4 बुक्स, बट देन एट द एंड आई रिवाइज्ड ओनली 2. ओके. तो और जो रिवाइज करते हैं बार बार वो याद रहता है. इसका मतलब नेक्स्ट इम्पोर्टेंट बात निकल के आती है कि वो याद कैसे करें, तो उसमें रिवीजन का बहुत बड़ा इम्पोर्टेंस है. तो रिवीजन कैसे करें या अपनी चीजों को याद रखने के लिए नोट्स कैसे बनाएं, ये दोनों चीज की जरा सा बताइए. रिवीजन एंड नोट्स, इसके बारे में बताइए जो आपने प्रैक्टिस किया. सो इन टर्म्स ऑफ रिवीजन, प्रीलिम्स के लिए तो रिवीजन ज्यादा बुकिश हो जाता है थोड़ा. आई डिडंट मेक एनी नोट्स फॉर प्रीलिम्स. ओके. सो I used to revise in cycles of one month. तो मैंने एक महीने में almost one and a half months में पूरा syllabus का एक outline बना लिया कि 10 days I'll give history, 5 days I will give polity and so on in that 45 days and I will follow through. तो वो cycle को मैं 2-3 बार repeat कर देती थी, तो वो 3 बार मेरा revise हो जाता था. And the second thing I did was I used to revise everything I studied in one day at the end of the day. अच्छा, मैंने जो पूरे दिन जो पढ़ाई किया था शाम तक उसको एक बार, कितना टाइम लगता था रिवीजन में आपको? सर अगर सेम डे किया जाए तो 1 घंटे से ज्यादा नहीं लगेगा. तो कहने का मतलब है कि 7-8 आवर्स तो आपकी इफेक्टिव स्टडी हो गई. क्या 1 घंटा उसमें रिवीजन का अलग से मान के चले, आपने 1 घंटा रिवीजन का भी लगाया? सर आई थिंक वो मैंने बाद में, मतलब 7-8 आवर्स के बाद ही, थोड़ा लेजरली तरीके से चलती है रिवीजन. ओके. आराम से क्या आप उसको एक बार अपने एक बार देख लिया या फिर माइंड में सोच लिया कि क्या पढ़ा था, जस्ट टू मेक अ मेंटल पिक्चर आउट ऑफ इट. वेरी गुड वेरी गुड. दैट इज द थिंग यू आर टॉकिंग, मेंटल पिक्चर आउट ऑफ इट. सो फॉर प्रीलिम्स यूजुअली ये होता था, 45 डेज के साइकिल्स में मैं 3 बार बुक्स को ही आई वुड रीड अगेन एंड आई वुड रिवाइज द सेम थिंग एवरी, आई वुड रिवाइज व्हाट आई रेड द सेम डे. व्हेन इट कम्स टू मेंस, रिवीजन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड इसलिए हो जाता है क्योंकि you have to write in a very concise manner. तो मैं mind maps अपने आप बनाती थी syllabus topic को लेके. So I had the syllabus pasted in front of me. और I think I used to do this exercise every week, especially for my optional, कि मैं कोई syllabus topic उठा के उस पर brainstorm करती थी कि मुझे इस पर क्या आता है अभी. So that was a very useful exercise for me. और उससे writing expression भी improve होता है. In terms of notes making, मैंने प्रीलिम्स के लिए इतना नोट्स नहीं बनाया, एक्सेप्ट आई यूज टू राइट क्वेश्चंस दैट आई थिंक आर पॉसिबल. तो जैसे मुझे लक्ष्मीकांत पॉलिटी की बुक में कुछ मिला तो आई वुड मेक अ क्वेश्चन आउट ऑफ इट एंड राइट इट इन अ प्रीलिम्स नोटबुक. या फिर जैसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज और GI टैग्स पे बहुत क्वेश्चंस आते हैं, सो आई वुड हैव अ लिस्ट ऑफ दैट इन माय नोटबुक, रामसर साइट्स एंड सो ऑन. सो जस्ट स्मॉल लिस्ट्स टू हेल्प यू रिवाइज ऑन द लास्ट डे ऑफ द एग्जाम, ताकि स्ट्रेस उतना नहीं बढ़े. समटाइम्स यू विल फील कि अच्छे से सब कुछ हो गया है अगर एक छोटा सा नोटबुक रिवाइज हो गया, इवन दो इट इज नॉट इनफ, लेकिन एक मेंटल सेटिस्फेक्शन हो जाती है. नहीं, दैट इज अ बिग थिंग बिकॉज़ दैट बिल्ड्स योर कॉन्फिडेंस, यू कैन रिकॉल, यू कैन रिवाइज वो चीजें. उसके अदरवाइज तो पढ़ते पढ़ते लगता है कि सब कुछ भूल गया.
जी सर, एग्जामिनेशन में आई जाकर के रिकॉल कर रिवाइज करने से अच्छा है कि आप ये हैबिट में रखें, एंड दैट इज व्हाट यू डिड, दिस इज द सक्सेस सीक्रेट, कि आपने जो अपने इम्पोर्टेंट कुछ इस तरह के हैबिट को डेवलप किया, राइट? राइट. एंड सो फॉर मेंस मैंने काफी नोट्स बनाए अपने ऑप्शनल के लिए स्पेशली. सो आई हैड आई थिंक आई हैव ऑलमोस्ट 3 आइटरेशंस ऑफ नोट्स, कि पहले जो नोट्स बनाए वो इतने प्रॉपर नहीं थे, तो उसको फिर मैंने दोबारा बनाए, तो 2-3 बार बनाए टू मेक इट वेरी कंसाइज फॉर द फाइनल एग्जाम. मतलब फाइनल डे पे यू शुड बी एबल टू रिवाइज योर एंटायर ऑप्शनल सिलेबस, सो दैट बिकम्स डिफिकल्ट. सो शॉर्ट नोट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द ऑप्शनल. For GS, one, I followed books completely because it's history, geography, same topics jo prelims mein cover ho jate hain. For GS 2, there are some topics like separation of powers, representation of people act, developmental initiatives, NGOs wagaira, jis pe material milna thoda difficult ho jata hai. So whatever internet research I was doing, I was compiling into notes so that I don't have to go and do it again. Really? And similarly for GS3. For GS4, because ethics is a very dynamic paper, I used to make notes where I would define every term in my own words. So ek kitab padh liya, uska notes bana liya, uske baad jo syllabus ke words hain usko aap apne tarike se define kijiyega. सिंपल एंड स्वीट वर्ड. उसके बाद कुछ कुछ एग्जाम्पल्स आप न्यूज़पेपर से या मैंने अपनी लाइफ से भी कलेक्ट किए, कुछ कुछ कोट्स कलेक्ट किए, तो वो आ गया था मेरे पेपर 4 में, खास करके ना पेपर 4 में. एंड सिमिलरली फॉर एसे, एनेक्डोट्स एंड एग्जाम्पल्स, वो मेरे कॉमन ही नोट्स थे एसे और एथिक्स के, रिपोर्ट्स एंड एनेक्डोट्स दैट आई कुड पिक अप. एक्चुअली पूरे अपने हर पेपर के हिसाब से, सब्जेक्ट के हिसाब से, और खास करके जिनके ट्रेडिशनल बुक्स अवेलेबल नहीं है, तो उन सब के ऊपर में आपने ब्रीफ में बना कर रखे थे कि किसका यूज कहाँ कर सकते हैं. तो ये फ्यूचर एस्पायरेंट्स के लिए जानना जरूरी है कि आपको सिर्फ पढ़ते नहीं जाना है, पढ़ने के साथ साथ एग्जामिनेशन डे के लिए तैयारी करनी है. सो यू आर गेटिंग रेडी फॉर द एग्जामिनेशन के लास्ट मेन्स में जाके 3 आवर्स में या प्री में 2 घंटे में आप क्या करने वाले. तो एक्चुअली एग्जामिनेशन के डे में आपको जो 2-3 घंटे में मेंस में क्या करने वाले हो, प्री में 2 घंटे में क्या करने वाले हो, या इंटरव्यू में जो भी 30-40 मिनट सबको मिलता है क्या करने वाले हो, अल्टीमेटली उसकी तैयारी दिमाग में रहनी चाहिए. और वही आपकी बातों से दिखता है कि यू आर वर्किंग ऑन दैट. मोस्टली स्टूडेंट्स क्या होता है, पढ़ते रहते हैं, मटेरियल कलेक्ट करते रहते हैं, बट दे डोंट प्रिपेयर फॉर द लास्ट मोमेंट कि व्हाट कैन गो रॉन्ग देयर और राइट. थोड़ी सी आपसे चर्चा में और करना चाहूंगा इस मामले में नोट्स को लेकर के, कि क्या आपने कोई इलेक्ट्रॉनिक मेथड यूज किया नोट्स बनाने के लिए, और यू आर यूजिंग योर पेन एंड पेपर फॉर दैट, क्या किया था आपने? सर, मैंने अपने इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस 2-3 साल के लिए बंद ही कर दिए थे. ओके. सो आई प्रेफर टू यूज पेन एंड पेपर बिकॉज आई फाउंड दैट आई यूज्ड टू गेट क्वाइट डिस्ट्रैक्टेड. मैं नोट्स बनाने जाती थी और कहीं और ही होती थी फिर. किसी कैंडिडेट को लग रहा है कि आप डिस्ट्रैक्ट हो रहे हैं, तो आप इट्स बेटर दैट यू मेक फिजिकल नोट्स, एंड इट्स इजियर टू रिवाइज, कि आप एग्जाम हॉल में जाते जाते भी देख सकते हैं. फॉर न्यूज नोट्स and I'll come back to news to lekin uske chuki that is a very detailed important thing I need to discuss with you, but aapke matter mein ek main sath sath add karna chahunga jo aapne kaha ki examination hall mein bhi easy hoga revise karna, right? To uske liye ye bada important baat aap kar rahe ho,
कि होता क्या है कि हर किसी की अपनी एक हैंडराइटिंग में देयर आर सम पिक्चर्स व्हिच कम इन माइंड, तो वो आपको ज्यादा आपके दिमाग में सेट होता है, क्योंकि नॉट ओनली इज द कंटेंट बट द विजुअल्स इन योर ओन हैंडराइटिंग व्हिच यू क्रिएट, वो विजुअल्स अपने हाथ से जो बनाते हैं, चाहे ग्राफ बनाए या चार्ट बनाए या जिस तरह से आप लिखते हो, एक तरह से आपके दिमाग में पिक्चर बनते चले जाते हैं। इसलिए मैं भी स्टूडेंट को ये एडवाइस करूंगा फ्यूचर के लिए कि आप जितना, चूंकि आंसर फिर भी आपको लिख के ही लाना है, वहां आपके पास डिजिटल ऑप्शन नहीं है, नहीं लिखना हाथ से ही है, तो जितना ज्यादा आपको हाथ से लिखने की प्रैक्टिस हो और जितने ज्यादा आप पिक्चर्स बनाते जाएंगे उतनी आपके दिमाग में वो चीजें बैठती जाएंगी और रिवाइज करना भी आसान होगा। और आपने जैसा कहा कि कुछ डिटेल नोट, कुछ ब्रीफ नोट, और फाइनली एग्जामिनेशन से एक दो दिन पहले, हफ्ते पहले क्या रिवाइज करना है या एग्जामिनेशन के गैप में क्विकली क्या देखना है, दिस थिंग्स विल मैटर। सो इन योर होल प्रिपरेशन, नोट मेकिंग एंड रिविजन हैबिट इज अ वंडरफुल हैबिट विच यू क्रिएटेड दैट वे। नाउ आई वुड लाइक टू डिस्कस विथ यू अबाउट द न्यूज़पेपर रीडिंग, जो अभी आप कहने जा रहे थे करेंट अफेयर्स में। ये आजकल बहुत स्टूडेंट को स्ट्रेस रहता है, इतने सारे न्यूज़पेपर के साइट्स हो गए हैं कही है कि, या न्यूज़पेपर्स का बॉम्बार्डिंग ऑफ द नॉलेज है, बहुत सारे करंट अफेयर्स के साइट्स भी चल रहे हैं, गूगल में बहुत अवेलेबल है। तो ऐसे में सबसे पहले रिदिमा मैं आपसे जानना चाहूंगा कि इन ऑन द नेम ऑफ करेंट अफेयर्स क्या इम्पोर्टेंट है और इसको कैसे एक कैंडिडेट डिसाइड कर सकता है, वो थोड़ा सा बताइए। सर करंट अफेयर्स आर वेरी इम्पोर्टेंट, प्रीलिम्स में काफी क्वेश्चंस आ जाते हैं करंट टॉपिक से, और मेंस में हर एक पेपर में यू कैन यूज करंट अफेयर्स टू एनरिच योर आंसर्स। Especially GS2 and GS3 are no longer static. They are very current based. So you will find a lot of questions like we had Cyber Dome, जो मुझे भी नहीं आता था ठीक से paper. Ethics में भी and essay you will always benefit by using current affairs. I used in my optional also. So it's very important. In terms of sources, I think that choosing one newspaper to do properly and one current affairs source to revise from will be enough. Right. So would you prefer any specific newspaper you think would like to recommend which you are reading? So I like the Indian Express, especially the explained editorial and opinion pages. Right. But usme bhi sometimes the editorials are more opinion based and you have to find out what is relevant and what is not. So, जो शॉर्ट टर्म टॉपिक्स हैं थोड़े वो रेलेवेंट नहीं होते हैं, वो क्रॉस आउट कर सकते हैं। इसमें रिदिमा एक और समस्या स्टूडेंट को रहती है कि न्यूज़पेपर में तो बहुत कुछ है, तो क्या पढ़ें और क्या छोड़ें, यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से, सिविल एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इम्पोर्टेंट है, तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे, कैसे डिसाइड करें कैंडिडेट? सर शुरू शुरू में दिक्कत आती है, but I think it helps जब आप I think 1 or 2 months into the preparation when you read a couple of books and थोड़े आपने पुराने papers देख लिए हैं, उसके बाद पता लग जाता है कि किस type के questions आ रहे हैं, and I have the syllabus pasted in front of me. Very nice. So if whatever I'm reading is fitting into that syllabus, कहीं किसी topic में fit हो रहा है, कहीं मैं use कर सकती हूँ, तो I would rate it as important, otherwise I would just cross it out and not read. So what I would, on the basis of what you suggested right now with your practice, I would like to open it for the future aspirants. आपने ये कहा कि शुरुआत में तो अखबार में लगेगा सब कुछ important है, क्या पढ़े चले, but if you are clear with the syllabus, जी सर, तो आपने जैसे कहा कि आपने अपने अराउंड आप सामने सिलेबस को पेस्ट कर दिया देखने के लिए क्या है, तो जो न्यूज पेपर है या करंट अफेयर्स में क्या इम्पोर्टेंट आपके लिए है, इसके लिए जरूरी है कि आप सिलेबस से बिल्कुल फेमिलियर रहें। पेपर वन में, पेपर टू में, पेपर थ्री में, फोर में, एसए में क्या काम आ सकता है, तो जो गाइडलाइंस हैं वेदर प्री और मेंस हर जगह भी, तो इट थिंक्स अराउंड योर सिलेबस, दैट इज गोइंग टू बी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। बहुत रेयरली है कि सिलेबस से बाहर कुछ चीजें बहुत स्ट्राइकिंग आई, अब जैसे अभी सिलेबस में कोरोना नहीं था लेकिन कोरोना आ गया, ठीक है तो भी चलो कोरोना तो आया ही पहली बार, तो उससे रिलेटेड वो भी सिलेबस में है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी कहीं ना, साइंस एंड टेक्नोलॉजी पार्टों के लिए मैं कह रहा हूँ, ये टर्म नहीं था बट है तो मेडिकल साइंस या साइंस एंड टेक्नोलॉजी का हिस्सा है, तो दैट विल बी कनेक्टेड कि इसको कहाँ पढ़ना है। अब कोरोना सिर्फ साइंस एंड टेक में भी नहीं रह गया, कोरोना तो इंटरनेशनल रिलेशन में भी चला गया है, कोरोना इकोनॉमी में चला गया, कोरोना पॉलिटिकल गवर्नेंस में चला गया, एंड एवरीवेयर इज देयर।
So how to see is very, very important. That is the lateral thinking, right? So I would like to add that this will take some trial and error, and it will take 1 or 2 months of newspaper reading to understand completely ki kya aap cross out kar sakte hain aur kya nahi kar sakte hain. तो इसके लिए ज्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है. अपना जो भी साथ में पढ़ाई चल रहा है और सिलेबस के साथ आप फैमिलियराइज हो रहे हो, उसके साथ साथ न्यूज़पेपर रीडिंग कीजिएगा एंड 2 or 3 months यू विल बी फाइन. वो फिर अपने आप कॉन्शियसली अपने आप आ जाएगा. एक्चुअली रिधिमा जो होता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स उसके और फोकस ना करके सिर्फ रैंडम ये ढूंढते रहते सोर्सेज, उससे बेटर है कि आप सबसे पहले सिलेबस को देखिए और न्यूज़पेपर को उसको ध्यान में रखते हुए थोड़े दिन स्कैन करते जाइए. हफ्ते दिन में, 10 दिन में, महीने में मैक्सिमम आप क्लियर हो जाओगे कि एग्जैक्टली क्या है. और थोड़े प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन भी नजर रखें कि लास्ट फ्यू ईयर्स में करंट्स में क्या क्वेश्चन पूछे गए इन सब्जेक्ट्स पर, तो थिंग्स विल बी वेरी क्लियर. क्योंकि आप नोट्स की बात कर रही थी, तो क्या करंट अफेयर्स में भी कुछ नोट्स बनाती थी आप? सर, फॉर प्रीलिम्स इट वाज क्वाइट रेयर. मेरे पास लिस्ट्स होती थी, जैसे कोई रिपोर्ट न्यूज में है तो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स कौन पब्लिश करता है, सो दोस थिंग्स आई वुड हैव अ लिस्ट. कोई नेशनल पार्क्स कुछ न्यूज में ऐसे सडनली लगा तो मैं बस वो वर्ड लिख देती थी सो दैट आई कैन रिकॉल इट लेटर एट सम पॉइंट. बट इट वाज नॉट ऑर्गेनाइज्ड नोट मेकिंग इन एनी वे. इट वाज मोस्टली फॉर माय ओन मेंटल पीस बिकॉज व्हेन आई वुड बी रेफरिंग टू सम ऑफ दीस करंट अफेयर सोर्सेज लेटर टू रिवाइज, वो सब कुछ उसमें कवर तो हो ही जाता था ऑलमोस्ट. पर एक मेंटल सैटिस्फैक्शन रहता है, एक वर्ड लिख लिया तो आप रिकॉल कर पा रहे हैं. फॉर मेंस इट वाज अ लिटिल डिफरेंट. आई थिंक फॉर मेंस मैं न्यूज़पेपर कटिंग सेव करती थी. कुछ कुछ एडिटोरियल्स बहुत अच्छे रह जाते थे सो आई वुड सेव न्यूज़पेपर कटिंग्स एंड उसके ऊपर मैं क्वेश्चन लिख देती थी कि ये क्वेश्चन इससे बन सकता है. सो आई वुड राइट दैट एंड हर हफ्ते मैं वो कटिंग्स को रिवाइज करती थी और जो मुझे रेलेवेंट नहीं लग रहा है मैं निकाल देती थी और हटा देती थी. यहाँ आपकी इस स्ट्रेटजी को मैं फिर थोड़ा एक्सप्लेन करना चाहूंगा. होता क्या है कि स्टूडेंट्स क्या करते हैं, अच्छा एडिटोरियल लिखा, कट करके कहीं पेस्ट करके रख दिया कि बाद में पढ़ेंगे, और उसको पाइल अप करते चले जाते हैं कि अब वो बाद में इकट्ठे आप कब पढ़ेंगे. लेकिन आपने इंटरेस्टिंग बात कही कि आपने इसमें क्वेश्चन क्या बन सकता है, आपने उसको अंडरलाइन भी कर दिया होगा और आपने उसको फिर क्लासिफाई कर दिया कि ये किस पेपर में और कहाँ काम आने वाला है. तो वो काम पहले स्टेज में ही कंप्लीट हो जाना चाहिए, ना कि आप न्यूज़पेपर को बड़ी बड़ी मोटी मोटी फाइल बना बना के रखते जाए कि एक शुभ दिन आएगा जब हम सब उठा करके पढ़ेंगे, विच इज नॉट पॉसिबल, राइट. तो जो आपकी बात से मैंने इसे थोड़ा ओपन अप किया कि स्टूडेंट शुड नॉट फील कि भाई कट करके हम सिर्फ रखते जाएंगे और बाद में इसको देख लेंगे. आप पढ़िए, कनेक्ट कीजिए, क्वेश्चन क्या बनते उसको देखिए, मार्क करके आप रख दीजिए और आपके कुछ लाइन से ही आपको रिवीजन पूरा हो जाएगा. कुछ ऐड और करना चाहिए इसमें आप? सर, इसमें आई वुड लाइक टू ऐड कि न्यूज़पेपर रीडिंग यूज्ड टू बी अ लेजरली एक्टिविटी, कि आराम से समझते जा रहे हैं, पढ़ते जा रहे हैं. द रिवीजन शुड बी फ्रॉम व्हाटएवर करंट अफेयर्स सोर्स द कैंडिडेट इज चूजिंग, वेदर इट इज एन ऑनलाइन सोर्स और अ पीडीएफ दैट इज पब्लिश्ड. सो जब आप वो करंट अफेयर्स सोर्स पढ़ा जा रहा है तो उसको 2-3 बार प्रॉपरली रिवाइज करना है एज इफ यू वुड रिवाइज एनी अदर बुक. वेरी नाइस, वेरी नाइस. एंड कुछ आप टीवी प्रोग्राम या कुछ ऐसी चीजें भी बीच में टाइम निकाल के वो देखते थे या सिर्फ पढ़ते थे आप? मुझे रीडिंग कंफर्टेबल लगता था. आपके ओके, यू आर मोर इंटरेस्टेड कि आपने पढ़ करके उसको तैयार कर लिया. जी सर, आई वाज सेव योर टाइम आल्सो, लॉट ऑफ सेविंग ऑफ योर टाइम. यस सर, क्योंकि टीवी में बाकी डिस्कस में तो बहुत सारी चीजें रैंडम में डिस्कशन चलती है, फिर उसमें से आपको निकालना होता है. बट सर, फॉर द इंटरव्यू इट मेक्स सेंस टू वॉच सम राज्यसभा टीवी प्रोग्राम्स आल्सो, यू विल हैव सम गुड प्रोग्राम्स देयर, सो इंटरव्यू के पहले इट हेल्प्स. अभी हमने भी एक प्रोग्राम स्टार्ट किया है रिधिमा, वंस ए वीक, इसका आरोहण के नाम से, क्योंकि मैंने देखा कि बहुत सारी इंफॉर्मेशन ओवरलोड है, तो उसको सही रखने के लिए कि स्टूडेंट को पता चले कैसे ओपिनियन बनाते हैं, डिस्कशन करते हैं, तो अभी वीकली एक प्रोग्राम शुरू किया है जिसके अंदर में पूरे वीक का जो क्या इम्पोर्टेंट है यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से, और उसके बाद उससे रिलेटेड क्वेश्चन क्या बन सकते हैं, प्लस एक टॉपिक जिसमें हम काफी एक्सपर्ट्स को, पैनल एक्सपर्ट्स को भी बुला रहे हैं. जैसे अगला डिस्कशन अभी मैं करने जा रहा हूँ इंडियन फॉरेन पॉलिसी पे, उसमें एक रिटायर्ड एम्बेसडर उनको बुला रहे हैं, एक फॉरेन सर्विस के 10 साल एक्सपीरियंस के ऑफिसर को बुला रहे हैं, टीचर को बुला रहे हैं. आपको भी किसी समय आप डिस्कशन में, इस तरह के डिस्कशन में बुलाऊंगा मैं. पिछले में हमने एंटी डिफेक्शन किया, उसके बाद हमने अभी एनपीए क्राइसिस अपलोड किया है,
और सारा मटेरियल फिर उसको हम क्वेश्चन फॉर्म में साइट पे भी डाल रहे हैं। एनीवे इम्पॉर्टेंट यहाँ ये है कि आप करेंट अफेयर्स में धीरे धीरे आप ओपिनियन कैसे डेवलप करोगे, आप क्वेश्चन क्या बनता है उसको आंसर कैसे करोगे, ये तैयारी आपके डे वन से हो जानी चाहिए। एक कुछ बेसिक टिप्स जो आप प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन के लिए देना चाहेंगे, कुछ लिमिटेड पॉइंट फॉर्म में, कि ये चार पांच चीजें, तीन चीजें आपको ध्यान रखनी चाहिए, वो जरा बता दीजिए। राइट, सो मैंने प्रिलिम स्पेसिफिक प्रिपरेशन ऑलमोस्ट 5 months बिफोर द प्रिलिम स्टार्ट कर दी थी। राइट, एंड एज आई मेंशनड आई यूज्ड टू डू रिपीटेड रिविजंस, सो 45 डेज के दो तीन साइकिल्स हो जाते थे मेरे। So revision is one very important thing. Revision is very important. Revision of both your books and your current affairs sources. Correct. And in those last 5 months before the exam, ये पता होना चाहिए कि क्या कौन सी books आपको अच्छी लग रही हैं, कौन सा material आपको relevant लग रहा है, और उसके आसपास इधर उधर नहीं भटकना है। Perfect. So once you've done that research, वो दो तीन दिन लगा के जब information overload ले लिया और देख लिया कि ये सब कुछ है, उसके बाद जो स्ट्रैटेजी बनाई, फिर उसके बाद इधर उधर नहीं देखना है, देन फॉलो थ्रू विद द वन स्ट्रैटेजी यू हैव चोजन। सेकेंडली सर, वाज द थिंग ऑन स्ट्रेस मैनेजमेंट एंड टाइम मैनेजमेंट जिसके बारे में हमने बात की थी। डिटेल की, राइट जी सर। यू हैव टू मैनेज योर टाइम, यू हैव टू मैनेज योर स्ट्रेस वेरी परफेक्टली, वेरी गुड। एंड द थर्ड इज दैट आई डिड अ लॉट ऑफ मॉक्स फॉर माय प्रीलिम्स, लॉट ऑफ टेस्ट प्रैक्टिस, लॉट ऑफ test practice and a lot of practice from UPSC previous year questions. Very good. So what I would do is essentially wo mock karne ke baad usko reverse engineer karti thi ki kahan se question aa raha hai, kaun si book mein se aa raha hai, wo portion ek baar revise kar liya, especially UPSC ke jo questions aate the usme se, uske point of view se, correct ji sir. Aur jo proper 2 ghante ke mocks karti thi, I used to only do the full length tests because that is what is asked in the exam. You're right. And I would analyze those tests very properly, कि कहाँ गलतियाँ हो रही हैं, जो मैंने कुछ कुछ eliminate करके किया उसमें silly mistakes तो नहीं हो रही हैं, जो मुझे बहुत confidently attempt किया उसमें silly mistakes तो नहीं हो रही हैं, तो I would maintain a record of that and try to rectify those things also. Perfect. ये आपने बड़े तीन important बात आपने कर दी, पहले आपने revision की बात करी, practice की बात करी, stress management की बात करी, और तीसरी है कि lot of test practices and especially also from the previous year's questions and then introspect ki kaise kya karna hai. Ab second cheez hum janna chahenge jo mains ka approach thoda different ho jata hai, subject to aap whatever integrated, lekin mains mein kuch basic skills ki zarurat padti hai ki jiske karan se, kyunki aapko limited words mein hai, alag alag word limit hai, time ka constraint hai, to in sab cheez ko dhyan rakhte hue sabse pehle kuch basic baatein zara mains ke approach kar bataiye ki aapko kya lagta hai jo acha karne mein help kar sakta hai. सर, टॉपिक्स अगर मेंस के देखे जाएं तो मोस्ट कैंडिडेट्स आर ऑलरेडी प्रिपेयर्ड फॉर मोस्ट पार्ट्स ऑफ जीएस 1, 2 and 3, राइट राइट आफ्टर प्रीलिम्स, करेक्ट। तो ऑन द नेक्स्ट डे ऑफ प्रीलिम्स हो गया, उसके अगले दिन आप अगर जीएस 1 का मॉक लिखें, यू विल बी एबल टू अटेम्प्ट मोस्ट ऑफ इट, बट द प्रॉब्लम कम्स इन द टाइम मैनेजमेंट, इन एक्सप्रेशन, कि आप ठीक से अपने आप को वहाँ पे कंसाइज तरीके से एक्सप्रेस कर पा रहे हैं, उस टाइम लिमिट में कर पा रहे हैं कि नहीं, एंड द प्रेजेंटेशन, राइट। सो फॉर दैट, एज आई मेंशन्ड, फर्स्टली टारगेटेड नोट मेकिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट। इसके लिए दो चीजें करनी जरूरी हैं, कि जिन जिन टॉपिक्स के लिए आप पूरी बुक्स रिवाइज कर रहे हैं वो तो ठीक है, जैसे हिस्ट्री के लिए आप पूरी बुक रिवाइज कर रहे हैं वो ठीक है, लेकिन जो जैसे टॉपिक्स थोड़े ऑब्स्क्योर हैं या फिर जिसके लिए थोड़ा इंटरनेट रीडिंग हो रहा है या 3-4 सोर्सेस पाइल अप हो रहे हैं, उसके लिए 2-3 पेज का नोट पर टॉपिक बनाना अच्छा रहेगा। और ऐसे कुछ टॉपिक्स 5-6 ही होते हैं हर पेपर में, ज्यादा नहीं रहता है। तो मेंस में डू यू सजेस्ट कि देयर कैन बी पॉसिबिलिटी ऑफ सम सिलेक्टिव स्टडी आल्सो, एक बार आपने पूरे सिलेबस से इंटीग्रेटेड एंड से प्री मेंस क्लियर कर लिया, तो इन मेंस कैन यू बी फोकस्ड ऑन सम सेक्शन जहां से क्वेश्चन बन सकते हैं और कुछ छोड़ा भी जा सकता है? सर, द सिलेक्टिव स्टडी शुड बी बेस्ड ऑन द सिलेबस टॉपिक्स, राइट। तो जैसे पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया, वी कैन टेक एन एग्जांपल, द थिंग, द टर्म इन द सिलेबस इज कंसोलिडेशन एंड रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया, कुछ ऐसा ही है। तो उसके कुछ बहुत सिलेक्टेड टॉपिक्स बन जाते हैं इन बुक्स लाइक बिपिन चंद्रा एंड गुहा एंड सो ऑन।
So you can limit your reading from certain books. But in terms of leaving out entire syllabus topics, I cannot recommend that. क्योंकि मैंने हर एक टॉपिक के लिए मेरे पास या तो नोट्स थे या कोई सोर्स था. अपनी तरफ से कुछ छोड़ के नहीं जाना है वहां पे. क्या पता उस टॉपिक से कुछ ज्यादा आ जाए. यदि उसे डायरेक्ट नहीं भी आता है तो आपको इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं उसके रेफरेंस से आपको एड ऑन करने में हेल्प मिलेगा. तो इन अदर वर्ड्स इट व्हाट टू से कि अ कैंडिडेट शुड बी नोइंग अबाउट ईच एंड एवरी टॉपिक ऑफ द यूपीएससी एज रिकमेंडेड. लेकिन आप फिर भी कुछ एरिया जैसे हैं जो पिछले साल के क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि प्रॉब्लम एंड इश्यू कहाँ से बन रहे हैं, क्वेश्चन कहाँ से आ सकते हैं. क्वेश्चन का यूपीएससी का भी इरेलेवेंट क्वेश्चन नहीं पूछती. दे ऑलवेज हैव सम एट द अदर रेलेवेंस देयर. करेक्ट सर. आई वुड लाइक टू ऐड दैट जो ब्रॉड टॉपिक्स न्यूज में रहते हैं, कुछ पॉलिसी इश्यूज, कुछ अमेंडमेंट्स जो आती हैं, वो चीजें कैंडिडेट्स को पता लगती रहती हैं. हम लोग अपना पता होता ही है तो उस चीज को रिवाइज कर लेंगे तो इट्स देयर अ बेटर चांस ऑफ गेटिंग मोर आउटपुट फ्रॉम दैट. वेरी नाइस, वेरी नाइस. हेलो, मेरा नाम रिशिता गुप्ता है. मेरी यूपीएससी सिविल सेवा परीक्षा 2018 में 18वीं रैंक आई है. ये मेरा पहला अटेम्प्ट था और मैंने चाणक्या आईएएस एकेडमी नॉर्थ दिल्ली ब्रांच जो कि ऑट्रम लेन मुखर्जी नगर में स्थित है वहाँ से अपनी क्लासरूम कोचिंग ली है. और मैं सभी टीचर्स को और स्टाफ को बहुत थैंक यू करना चाहती हूँ कि उन्होंने पूरी जर्नी में बहुत हेल्प की है. धन्यवाद. नाउ कुछ पेपर को लेकर के हम लोग जरा डिस्कस करते हैं इन द सेंस जीएस के पर्टिकुलर पेपर का. एक तो पहले पेपर 4 आपने कहा 1, 2, 3 इसके मटेरियल तो बाय लार्ज न्यूज़पेपर में एंड प्री के सिलेबस के दौरान में ही आपकी स्टडी हो जाती है. लेकिन पेपर 4 एक एडिशन हो जाता है अचानक पे आकर के विच इज अ वेरी न्यू टाइप ऑफ पेपर देयर. तो आई वुड लाइक टू डिस्कस स्पेशली ऑन पेपर 4 विद यू कि पेपर 4 की तैयारी में सबसे पहले इस पेपर का नेचर क्या है, क्या रिक्वायरमेंट है, सिलेबस क्या चाहता है इसमें. सर, रिक्वायरमेंट पे तो मैं नहीं बोल सकती बिकॉज आई डिड नॉट सेट द पेपर एंड आई एम नॉट द एग्जामिनर. बट आई कैन शेयर हाउ आई अप्रोच्ड इट. यस. सो एज आई मेंशनड आई हैव द सिलेबस ऑन माय वॉल. तो मुझे हर एक सिलेबस टर्म का एक डेफिनेशन बनाने का रहता था. सो आई इन माई नोट्स आई वुड मेक डेफिनेशंस ऑन माई ओन इन सिंपल वर्ड्स एंड आई वुड कलेक्ट कोट्स एंड एनेक्डोट्स ऑन माई ओन. और एक कोई बुक एथिक्स की कवर टू कवर पढ़ लिया जाए तो एक मेंटली संतुष्टि रहती है कि हो गया है. राइट. तो एक मैंने आई फॉलोड दिस बुक कॉल्ड एथिक्स इंटेग्रिटी एंड एप्टीट्यूड बाय अरिहंत. सो आई फिनिश्ड इट कवर टू कवर लेजरली तरीके से और उसका एक एक पेज पर सिलेबस टॉपिक का नोट बना दिया मैंने. अपार्ट फ्रॉम दैट इट इज गुड टू ब्रेनस्टॉर्म पहले से ही ऑन व्हाट डायग्राम्स वन कैन ड्रॉ इन ऑल पेपर्स. इट इज गुड टू लुक एट एग्जाम्पल्स एंड एनेक्डोट्स एज आई मेंशन. दिस इज अबाउट 30% ऑफ द प्रिपरेशन. 70% इज इन राइटिंग. तो इसके लिए आई थिंक एथिक्स के लिए मैंने 8-10 मॉक्स किए होंगे जस्ट फॉर एथिक्स. बिकॉज एथिक्स इज अ वेरी लेंथी पेपर एंड प्रेजेंटेशन बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट. सो डूइंग मोर एंड मोर मॉक्स एंड री इवेल्युएटिंग दोज मॉक्स. कुछ कुछ आप अपने मैंने कुछ कुछ मॉक्स अपने बैचमेट्स को भी दे दिए थे, फ्रेंड्स हु आर नॉट प्रिपेयरिंग फॉर यूपीएससी, कि एक अलग ओपिनियन बताइए. क्योंकि एथिक्स इज नॉट अ स्पेशलाइज्ड पेपर. सो द पर्सन चेकिंग इट इज ऑल्सो दे आर नॉट एन एथिक्स स्पेशलिस्ट. ओके. सो योर पेपर शुड बी रीडेबल एंड देन यू कैन अंडरस्टैंड द बेसिक थिंग एंड फॉर्म ओपिनियन आल्सो अबाउट द कैंडिडेट. करेक्ट. सो मैंने जार्गन काफी कम रखा था अपने पेपर में एंड केस स्टडीज आई थिंक प्रैक्टिस हेल्प्स अ लॉट. One more thing that I did was I looked at mocks of previous year UPSC qualified candidates. Right. उनके mock से एक idea लग गया था कि कैसे writing और presentation होनी चाहिए ethics के paper.
तो इसमें जो इम्पोर्टेंट बात निकल के आई, सबसे पहले जो तीन टर्म है, एथिक्स, इंटीग्रिटी, एप्टीट्यूड, उसके अराउंड, उसके आगे सिलेबस को अनफोल्ड किया हुआ है। तो एक तो बेसिक कॉन्सेप्ट आपने कहा कि जो जो टर्म्स यूज किए गए हैं, कॉन्सेप्ट हैं, चाहे वो इमोशनल इंटेलिजेंस हो, चाहे एटीट्यूड हो, चाहे कोई भी ऐसे जो वर्ड्स हैं जिसके कारण से, तो एक तो पहले वो क्लियरिटी होनी चाहिए ताकि कुछ क्वेश्चन जो आपके कॉन्सेप्ट और बेस्ट हैं उसके आपको कोई लिखने में प्रॉब्लम ना आए। बट देन केस स्टडीज, दीज आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड दैट इज मोर, इट कैन कम फ्रॉम द करेंट, वी कैन बी फ्रॉम न्यूज पेपर, इट कैन बी फ्रॉम प्रैक्टिकल लाइफ, और यू कुड हैव रीड somewhere in your different syllabus and books there, या किसी subject से भी निकल कर आ सकता है। ऐसी situation जो decision लिया हुआ, even history में से कुछ ऐसा कोई decision किसी king ने लिया हो, किसी ruler ने लिया हो, जो यहाँ कुछ बैठता है कि कहाँ unethical ethical चीजें कैसे हो सकती हैं, lot of things can be, it is a very dynamic thing which you can take from current or you can pass. Do you want to add anything on that? नहीं सर, बस इतना ही है, नोट मेकिंग प्रॉपर रखें और मॉक्स एथिक्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा ज्यादा वेरी। एंड वुड यू लाइक टू से समथिंग अबाउट एसे आल्सो रिदिमा की, इसे का भी, चूंकि कोई रेलेवेंस के प्री और मेंस में अलग अलग पेपर के नाम पर नहीं होता है, ये भी थोड़ा अलग नेचर का एक पेपर मिलता है, तो एसे में एकमात्र जगह है जहाँ इतना लंबे आपको आंसर लिखने का मौका मिलता है। जी सर, ठीक है, 1200 वर्ड्स के आसपास का आपको आंसर लिखना है। सर, इन टर्म्स ऑफ एसे, I don't think that there is too much targeted theoretical preparation that can be done. Right. तो essay के लिए मेरे notes common ही थे ethics के साथ, कि quotes और anecdotes जो वहीं same दो जगह use हो जाते थे and right. reports that have come out. उसके अलावा मैं practice बहुत करती थी because it is a 250 mark paper and it can really make or break the candidate's mark sheet. So I think I would write an essay almost every week between prelims and mains. Right, काफी right. essays लिखे गए थे और इसके लिए भी मैंने पुराने successful candidates के papers, mocks refer किए थे कि वो लोग कैसे लिख रहे हैं और कैसे brainstorm कर रहे हैं essay को, right, वो रहता था। Broadly ऐसा होना चाहिए कि a broad spectrum of topics should be covered. So for example, politics, science and technology and so on. And I would try to weave a story around my essay. So it's very important to stick very closely to what is being asked. Aapne what do you mean weave story? Thoda sa explain karo, what do you mean by this weaving a story on this topic? Sir, I'll take an example of this essay jo UPSC mein pucha hai. Bahut pehle pucha gaya tha, called Dreams That Don't Let India Sleep. Okay. So, what I mean by weaving a story is that ab isme I would use a past, present, future timeline. Okay. I mean, it depends on the candidate, of course, but I would look at what India's dreams were at the time of independence, what is it now, and what are we looking at in the future. और उसपे आई वुड स्टिल ट्राई टू कवर दैट ब्रॉड स्पेक्ट्रम ऑफ टॉपिक्स ताकि कुछ भी मिस नहीं हो वहां पे। वेरी नाइस। सो इट मेक्स सेंस टू ब्रेनस्टॉर्म बिफोर यू राइट, सो मे बी 20-25 मिनट्स ऑफ ब्रेनस्टॉर्मिंग कि क्या लिखना है, दैट बिकम्स इंपॉर्टेंट। बेसिकली स्ट्रक्चरिंग एसे एंड मेकिंग इट इंटरेस्टिंग ताकि पढ़ने वाले को एक ऐसी जगह है जहां आपको बहुत एक ओपन एंडेड चॉइस मिलता है कि कैसे आप जो एग्जामिनर है वो पढ़ने के बाद एक ओपिनियन फॉर्म कर सके, बिल्कुल ही इंटरेस्ट के साथ पढ़ सके। तो इसमें स्टार्टिंग क्या है, मिडिल क्या है, एंड क्या है, कहने का मतलब है आप कैसे इंट्रोड्यूस कर रहे हो, उसे ओपन अप कर रहे हो, फिर आप मेन बॉडी में कैसे फ्लो बना रहे हो, एंड देन फाइनली हाउ योर कंक्लूजन, बिकॉज कंक्लूजन इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट विच मस्ट गो ऑन द पॉजिटिव नोट। क्या आप कुछ कोट्स भी यूज करती थी अपने ऐसे में? सो आई यूज्ड टू फाइंड इट डिफिकल्ट टू मेमोराइज कोट्स, सो I would use anecdotes. So I remember my first essay I started with Chandrayaan because that was in the news that time. Okay. About our mission. And so I would start with these stories and I would try to make it as much as a storybook as possible. So I make it very readable. Ridhima, optional subject ka selection. Selection optional is again a very challenging thing. Aapka optional kya raha? सर, मेरा ऑप्शनल सोशियोलॉजी था।
आप जो देखिए कि आप इंजीनियर हैं इन इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन एंड यू हैव टेकन सोशियोलॉजी राइट, सो दिस मस्ट बी वेरी इंटरेस्टिंग फॉर द ऑडियंस टू अंडरस्टैंड एक इंजीनियर भी सोशियोलॉजी ज्योग्राफी हिस्ट्री ऐसे सब्जेक्ट क्यों लेता है राइट. तो यदि मैं आउट राइटली पहले पूछूं कि भाई नेचुरली आपके इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन का कोई सब्जेक्ट यूपीएससी में नहीं है तो आप नहीं ले सकती थी, लेकिन आपने अपने ऑप्शनल सिलेक्शन कैसे किया और कब कर लिया था इसका सिलेक्शन? So I graduated in 2017 and as आपने बोला वो electronics नहीं दिया है syllabus में, तो मैंने एक list of optionals, possible optionals बनाया. So I could have taken maths, electrical engineering, कुछ कुछ topics common थे मेरे syllabus के साथ, and I narrowed down on sociology, political science, anthro उस समय नहीं सोचा था. Right, right. तो ये चार options थे मेरे दिमाग में. As I started looking more into the syllabus, I realized कि electrical engineering में काफी कुछ है जो मुझे नहीं आता है, and even those parts of the topic that are there, those are not my strong topics. Okay. So I did not feel very confident with electrical engineering क्योंकि मेरा subject नहीं रहा है. Right. In terms of sociology, I had a sociology course when I was in college. So it was a very interesting introduction that I've had to the subject in 2013, 2014 itself. Right. So ek interest shuru se tha, and then when I started reading a bit more on paper 2, which includes topics about tribes and communities in India, I found it very interesting. So I thought that this is a subject that I could stick to. Should I take it like this ki interest ka hona? किसी सब्जेक्ट में दैट इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग इन सिलेक्शन ऑप्शनल सब्जेक्ट. सो आई थिंक द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग इज वेदर इट इज समथिंग दैट वन कैन स्टडी फॉर द नेक्स्ट ईयर और सो. यस यस, सो दैट सेम थिंग मतलब दैट यू कैन मेक इट ओन, यू कैन क्रिएट एन इंटरेस्ट इन दैट. जी सर. क्योंकि कोई सब्जेक्ट आपके लिए किसी से सुन करके या ये देख करके कुछ नंबर अच्छे आ रहे हैं आपने ले लिए और आपका इंटरेस्ट ही नहीं है तो यू कैन नॉट कैरी इट फॉरवर्ड फॉर लॉन्ग. जी तो आप लगातार आप पढ़ सकती हैं. तो आपने कहा कि आपकी कॉलेज के टाइम में ही आपका इंटरेस्ट डेवलप हो गया था, तो वेदर यू हैव बैकग्राउंड और नॉट, बट मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग यू मस्ट हैव जेन्युइन इंटरेस्ट इन द सब्जेक्ट बिकॉज यू हैव टू कैरी इट फॉर लॉन्ग टाइम एंड देन आपको एक ओपिनियन भी इसमें बनाना है और स्ट्रक्चर करना है तो सीखना. सोशियोलॉजी में चूंकि आप एक नई आपके लिए सब्जेक्ट नया रहा है ये, तो सोशियोलॉजी के बारे में आपने कैसे शुरुआत की स्टडी की, जो आपके जो फ्यूचर में जो सोशियोलॉजी ऑप्शनल लेना चाहते हैं या पढ़ रहे उनके लिए थोड़ा एक सपोर्ट मिल जाएगा? सर मुझे दिक्कत आई थी काफी शुरुआत में, सो आई डिड टेक द सपोर्ट ऑफ अ सोशियोलॉजी कोर्स इन दिल्ली एंड इट वाज हेल्पफुल टू हैव समवन क्लियर माय डाउट्स. लेकिन उसकी मेन प्रिपरेशन उसके बाद शुरू हुई इन मेकिंग मोर नोट्स, वॉचिंग लेक्चर्स ऑन यूट्यूब. I think there's a series called Crash Course Sociology on YouTube, which I really enjoyed watching. Right. So, sick interest kafi acha develop ho gaya tha for paper 1. Right. Baki jo standard sources hain, I would go through them and I would basically main topic wise chalti thi aur ye koshish karti thi ki mere paas har topic ke liye kuch ho likhne ko. Right. And I would try to look at the kind of questions that are being asked. So answer writing was a big part of my sociology strategy. So दो तीन notebooks थे मेरा answer writing के लिए. तो उसमें मैंने almost सारे previous year questions attempt कर दिए थे. Right. And I tried to expand on my answers by adding current affairs, by adding reports that are in the news, by adding more contemporary thinkers. So I think that portion of the process was very important. Understanding the basic concept of a subject is the first condition. कि आप कैसे, क्योंकि यदि fundamentals clear नहीं किए, तो I think even the NCERT books of sociology could be quite useful for the candidates. And understanding the basic, हर subject का एक vocabulary है, हर subject का एक concept भी है, right? Yes, sir. One thing that I would like to add is, as I mentioned earlier also, कोई भी syllabus topic छोड़ना नहीं है. पूरा उसको complete करना चाहिए. Yes, sir. So one will find that
a lot of coaching institutes or coaching materials also will leave out topics like population dynamics in paper 2. Kuch kuch end ke topics chhoot jaate hain ya kuch kuch jaise women related issues hain. These are topics jahan se questions aate hain. Right. So you cannot have it looking like a GS answer. You cannot matlab har question ke equal number of marks hain, so every topic should be given due importance. And if you don't have material on a particular topic, you should do some research and make your own notes. And sociology mein especially kisi paper mein jitne bhi Indian references se or anything which is there in the news, jab uske references se kuch karte hain, so that could be very useful for getting good marks. सोशियोलॉजी में एक अगेन ये बड़ा डायनेमिक सब्जेक्ट है और आप चूंकि इंजीनियर रही हैं तो एक्सपोजर बड़ा डिफरेंट टाइप का रहा आपका, बट फिर आपने इसको मेंटेन किया. तो थोड़ी सी पेपर 1 और पेपर 2 के दोनों के नेचर और प्लस तैयारी करने का जो अप्रोच है उसके बारे में जरा सोशियोलॉजी का बता दें. राइट, सो सर पेपर 1 जो है वो it has more of classical sociology, classical thinkers ki understanding zaruri ho jati hai, and it's more about how this discipline of sociology developed. So I would try to integrate current affairs. So even when I was asked a simple question like the history of emergence of sociology, to usme bhi main conclusion mein current dimension add kar deti thi ki ab us samay sociology aisa tha aur ab wo expand kar raha hai ki अलग अलग ज्योग्राफीज में बन रहा है. इट इज बीइंग स्टडीड इन ऑल पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड. सो जैसे इंडियन सोशियोलॉजी में कास्ट्स एंड ट्राइबल कम्युनिटीज आर बीइंग स्टडीड, सो द स्कोप ऑफ सोशियोलॉजी एज अ सब्जेक्ट इज एक्सपैंडिंग. आई यूज्ड टू ट्राई टू लिंक पेपर 1 एंड पेपर 2. राइट, सो पेपर 1 में कुछ कुछ स्टैटिक आंसर्स भी होते थे, उसमें भी आई वुड ट्राई टू कोट सम विलेज स्टडीज बाय एम एन श्रीनिवास या फिर कुछ मेथडोलॉजी पे क्वेश्चंस आ जाते थे. So I would try to quote field study methodology jo India mein chalti aa rahi hai. So I think current affairs and linking both the papers is very important and using examples from contemporary times. Short questions or long questions, hai na? Yes sir. Short question and long question, iske do jo type hai approach, ki what approach you should have in short question and the long question. Short question ke word limit kya hai? 150 words. 150 और लॉन्ग क्वेश्चन के 250 words. 250. तो ये दोनों के एक नेचर अलग हो गया. इसके अकॉर्डिंगली और नेचुरली जो शॉर्ट क्वेश्चन जो हैं उनमें कोई पूछने का अंदाज भी अलग है. तो ये दोनों को मैं चाहता हूँ जरा फ्यूचर एस्पायरेंट्स के लिए क्लियर कर दीजिए कि शॉर्ट और लॉन्ग आंसर में आपको क्या करना है और इसका रिक्वायरमेंट क्या है. सर दोनों में एक चीज मैं कॉमन रखती थी कि करंट अफेयर्स और linkages of both papers are very important in both short questions and long questions. तो जो छोटा question होता है उसमें it's best to stick to the demand of the question. तो अगर criticism नहीं पूछा है तो मैं फिर भी लिख देती थी, लेकिन वो एक छोटे paragraph में लिखती थी just so that the element is not missing from my answer, but it does not take up too much time and space. Right. For the longer question, there's scope for more analysis. Short questions ke liye it becomes very important to understand the keywords. Ki jab critically examine, critically analyze bola hota hai, to usme kaise approach karna hai. Aur jab discuss bola hai, to usme kaise approach karna hai. Explain bola hai, to kaise approach karna hai. Right. Compare and contrast. So, I made notes for that. And I think attempting more and more questions of previous years with different keywords is very useful for sociology. क्रक्स ये है कि आप जो है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को आप बार बार देखिए, उससे आपको क्लैरिटी आ जाएगी. कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी सब्जेक्ट का होना बहुत जरूरी है. एंड देन अल्टीमेटली टू अंडरस्टैंड कि जो भी किस अंदाज से क्वेश्चन पूछे गए हैं, प्रीफिक्सेस भी क्या है उसमें, इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए यदि आंसर को दिया जाए तो रेलिवेंट आंसर निकल कर आएगा. एंड देन स्पेशली इन सब्जेक्ट लाइक सोशियोलॉजी यू शुड हैव समथिंग एज मच एज फॉर द करंट रेलिवेंस के साथ में और इंडियन कॉन्टेक्स्ट में जितना बात करें, तो दैट विल मेक मोर मीनिंगफुल फॉर दैट. रिधिमा, अब एक सिविल सर्विस स्पेशलिटी टेस्ट, एक बहुत बड़ी लोगों की तमन्ना होती है कि हमको इंटरव्यू तक पहुंचना है. जी सर. और आईएएस के इंटरव्यू में क्या पूछा जाता है, क्या होगा, राम डे 1 जब तैयारी करता है तो वहां एक मंजिल होती है कि एक दिन मुझे धौलपुर हाउस पहुंचना है, यूपीएससी
हेडक्वार्टर पहुंच करके इंटरव्यू देना है, राइट? तो आपका इस बार इंटरव्यू कितने तारीख का था? सर माइन वाज द फर्स्ट डे, सो 17th फेब 9 AM. तो कोरोना के इशू आने से पहले आप ऑलरेडी इंटरव्यू दे चुके थे. बहुत ही इंटरेस्टिंग. तो एक फ्रेमवर्क ऑफ माइंड होता है कि इंटरव्यू की तैयारी करनी है क्या है. तो जैसे मेंस का रिजल्ट आया तो आपकी सोच जो है इंटरव्यू को चली गई. तो थोड़ा मैं आपकी साइकोलॉजी को समझना चाहता हूँ कि वो क्या साइकोलॉजी है जिससे आपने इंटरव्यू की तैयारी शुरू करी. सर द स्टार्टिंग पॉइंट वाज अ लॉट ऑफ पैनिक, क्योंकि 10 ही दिन रह गए थे, 10-15 दिन रह गए थे. तब तक आई वाज डूइंग सम लेजर रीडिंग, न्यूज़पेपर छोड़ा नहीं था कम्प्लीटली, बट इट वाज नॉट वेरी टारगेटेड. सो जो भी आई थिंक 10 दिन नहीं, मे बी आई हैड 15-20 डेज. सो आई ट्राइड टू डू मोर एंड मोर मॉक्स फॉर द इंटरव्यूज एंड आई ट्राइड एक्सप्रेसिंग माई सेल्फ इन फ्रंट ऑफ द मिरर टू इम्प्रूव माई बॉडी लैंग्वेज. और जो भी मैं आई वुड पुट अ कैमरा इन फ्रंट ऑफ मी एंड आंसर क्वेश्चन. तो पहले मैं 2-3 घंटा बैठ के क्वेश्चन ब्रेन स्टॉर्म करती थी अपने डैफ में से और जो करंट अफेयर्स इश्यूज चल रहे हैं, और फिर मैं उनको अपने सामने एक मिरर रख के या एक वीडियो कैमरा रख के प्रैक्टिस करती थी. एंड आई वुड देन गो बैक एंड वॉच द फुटेज एंड ट्राई टू फिगर आउट व्हाट इज गोइंग रॉन्ग, इज माई बॉडी लैंग्वेज नॉट ऑल राइट. वेरी नाइस. एंड आई वुड ऑल्सो ट्राई टू नॉट स्टैमर एज मच इन द इंटरव्यू बिकॉज आई फाउंड दैट व्हाइल वॉचिंग द फुटेज इट वॉज वेरी इरिटेटिंग. ये सेल्फ रिव्यू करना अभी तो फैसिलिटी का, रिकॉर्ड करके खुद भी देख सकते हो. जी सर, जी, तो ये तो फैसिलिटी हमने जिस जमाने में 93 में चैनल का स्टार्ट किया था, तो आई दैट ट्रेडिशन स्टार्टेड. अब तो खैर बहुत सारे लोग इस प्रोसेस को कर रहे हैं, बट आई यूज्ड टू टेक वेरी ह्यूज कैमरा रिकॉर्ड एंड दे टेल द स्टूडेंट्स कि भाई आपको इस तरह से चेंज करना है. तो अभी वही चीज को आप घर में भी की और आपने मॉक से भी प्रैक्टिस किया. लेकिन एक सारी तैयारी के बावजूद भी जब एक दिन बच जाता है, 2 दिन बच जाता है इंटरव्यू का, डेट आ गया है अब जाना है, तो उस समय आपकी रात की नींद, रात की आपकी साइकोलॉजी और इंटरव्यू बोर्ड तक पहुंचने तक का जो सफर है अगले दिन तक का बोर्ड के अंदर इंटर करने तक, वो थोड़ा सा ऑडियंस को बताइए क्या रहा आपका. सर टू बी वेरी ऑनेस्ट आई वाज फीलिंग वेरी फॉर्चुनेट कि इंटरव्यू तक पहुंचे, और it is always a dream to walk into Dholpur House like that. So right. I think I was feeling very fortunate on the day of the interview and the day before the interview. Thoda sleep. Nervousness. You slept well the night? I slept well, sir. Thoda nervousness aaya tha, so I spoke to a few friends and I felt better. Right. So it's always good to speak to people who care about you. Right, right. Mm-hmm. And next day, जब आप गई धौलपुर, उसके आपके second half में था, first में था? So first half. Okay, and the बिल्कुल starting में first day ही था interview का आपका, right? इसका board था आपका? बस्सी सर का. तो कितनी waiting थी आपके interview पर तक पहुंचने से पहले? Sir काफी हो गया था, 2-3 घंटे wait हो गया था. ये जो time 2-3 घंटे waiting का होता है, candidate आ रहे हैं, जा रहे हैं, उस समय आप किस thought से, कैसे time utilize किया उसने आपके उसमें? So there's a registration that happens before the interview. तो उसमें काफी time चला गया और बाकी time I was trying to keep my mind clear. Right. And I was trying to meditate. थोड़ा बीच में पूजा कर लिया, थोड़ा सा just clear the mind. I read the newspaper of the current day. Okay. So that was a useful exercise क्योंकि उसमें से questions आ भी जाते हैं फिर. आपने बहुत प्रोडक्टिव टाइम यूज किया, पूजा भी कर लिया, मेडिटेशन भी किए, पढ़ाई. लेकिन जब आप बोर्ड के अंदर गई, जब आपको बुलाया गया है ना, फाइनली किया, चलिए अब आपका टर्न है, 5 मिनट आपको वेट भी करना पड़ता है क्योंकि अगला पिछला कैंडिडेट से पहले आपको बुलाया जाता है, तो फिर क्या रहा वहाँ? सर नर्वसनेस तो बहुत थी, बट व्हेन यू वॉक इनटू द इंटरव्यू रूम तो they make you very comfortable and then they ask questions and it becomes an interactive process. What was your first question? So I was asked about my hobby, which is blogging. So I was asked what was the last thing I wrote. So I explained what the last thing I wrote was and it was a poem. So unhone bola ki wo recite kar dijiye. So maine recite kar diya. And then we moved on to more profile-based questions. Okay, so first they started with hobby
and they were satisfied, they were happy with that, that all there. Yes, कितने मिनट इंटरव्यू चले होंगे आपके? So, I cannot say for sure, क्योंकि वहाँ पे पता नहीं लगता है, but I think it should have been 20-25 minutes. कोई ऐसी situation या कोई ऐसा मौका जिसमें आपको लगता है कि अब इसके आगे जवाब क्या होना है, उसके बारे में कुछ आप शेयर करना चाहेंगे, कोई सिचुएशन? सर, ऐसा काफी क्वेश्चंस थे जिसमें अटक गए थे, तो उसमें इट्स बेस्ट टू जस्ट से दैट सर आई एम सॉरी आई डोंट नो एंड देन द इंटरव्यू प्रोसीड्स टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. ओके, एंड यू फील दैट दिस इज नो पॉइंट ऑफ ब्लफिंग, नहीं जानते हैं तो नहीं बोलेंगे, राइट? जी सर, इट्स बेस्ट टू नॉट ब्लफ. रिदमा, इस बार कितने बार ऐसा चांस आया जब आपको बोलना पड़ा आई एम सॉरी सर आई डोंट नो? सर, एटलीस्ट एक बार तो हर इंटरव्यू के साथ हुआ है. अच्छा, तो कम से कम पांच ही बार, तो कम से कम पांच कैंप मेंबर है तो पांच बार तो हो ही गया. सो दैट इज नॉट इट. दिस इज सम व्हाई आई आस्क्ड यू, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट के दिमाग में रहता है आंसर नहीं आया तो क्या होगा. हाउ टू से नो इज एन ऑल्सो आर्ट एंड दैट इज नॉट टेकन नेगेटिव, प्रोवाइडेड कि आप अपना कॉन्फिडेंस लूज नहीं करते और जवाब उसका दें जिसको आप जानते हैं, राइट? जी सर. व्हाट इज प्रेफरेंस ऑफ योर सर्विस रिदिमा? इंडियन फॉरेन सर्विस? यस सर, फॉरेन सर्विस फॉलोड बाय द आईएएस एंड देन द आईएएस. सो यू आर गोइंग टू बी इंडियन फॉरेन सर्विस पर्सन, आईएफएस मिलने जा रहा है तुमको. सो नाउ नहीं, चलिए फर्स्ट प्रेफरेंस आपको वही है, आपका रैंक के हिसाब से तो इट्स 100% श्योर यू आर गोइंग इंडियन फॉरेन सर्विस. तो इंडियन फॉरेन सर्विस का प्रेफरेंस स्पेशली आपने क्यों दिया रिदिमा? कोई खास चीज आपके दिमाग में सर्विस में जाने के लिए, अपने करियर के लिए और अपने कंट्री के लिए? मुझे लगा कि द इंडियन फॉरेन सर्विस इज अ वेरी यूनिक अपॉर्चुनिटी टू टेक इंडिया टू द वर्ल्ड एंड टू बिकम इट्स रिप्रेजेंटेटिव. तो बहुत प्रेस्टीज की बात होती है. एंड आई चोज द फॉरेन सर्विस बिकॉज आई वॉज डीपली इंटरेस्टेड इन इंटरनेशनल रिलेशंस एज अ सब्जेक्ट. Okay. In the course of my studying, even though I chose sociology as an optional in the beginning, लेकिन international relations became a very interesting subject for me. और मैं काफी videos और seminars देखती थी, तो I was very inspired by diplomats that I came across and by academicians that I came across. So I thought that it would be an academic pleasure for me. Okay, so you want to basically do but in academics also, and at the same time you are going to represent your country in very important positions for cultural exchange, for economic exchange and political dialogues as well. That is wonderful. This is going to be a very interesting career for you, right? And anything you have specific in mind ki jo main diplomatic service mein ja rahi hu to country ke liye mujhe aisa kuch karna chahiye, aisa kuch hai? So abhi itna nahi socha hai maine. I think it's best to go through the training and then you will be able to decide. Go with the flow. Yes. Very nice, Ridhima. It was a wonderful talking to you, and I'm sure by watching you, you had gone very spontaneously. और आपने बहुत ईमानदारी से, सहजता से सब कुछ बताया है. So I hope the people who are going to plan first time and also those who are strugglers, right? No, mm-hmm. They'll get highly benefit out of that. So God bless you for a wonderful career in Indian Foreign Service. Right? Thank you so much, sir. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.